क्या आपका मोबाइल खराब हो गया है? क्या आप परेशान हो कहाँ ठीक करेंगे इसी बात से? तो फिर आज ही आइए सर्विस स्टेशन पर, जहाँ पे ओप्पो, वीवो, एमआई, वन प्लस, सैमसंग और सभी फोन कम से कम रेट पर रिपेयरिंग किया जाता है। अगर आपके फोन का डिस्प्ले टूट गया है, फोन का ग्लास या टच पैड टूट गया है, फोन ऑन नहीं हो रहा है, फोन बार बार ऑफ हो रहा है, अगर आपका फोन चार्ज नहीं हो रहा, नेटवर्क नहीं आ रहा है या पानी में गिर गया है, कोई भी प्रॉब्लम हो मोबाइल का, हमारे यहाँ अभी आइए और कम प्राइस पर ठीक करवाए, वो भी वारंटी के साथ। हमारा पता जोरहट बरूहा चारियली एसबीआई मेन ब्रांच के सामने यूको बैंक एटीएम का ऊपर है सर्विस स्टेशन। कॉन्टैक्ट नंबर 7002413561।